बहुत तो अच्छा लगा हमें यार, बहुत अच्छा कसम से लगा। बोलता हूँ, फर्स्ट टाइम इतना रिलीफ फील हो रहा है हम लोग को, बहुत अच्छा लग रहा है। आज हमारे पास आए हैं यूट्यूब फैमिली से वापस एक और फेमस शफीक आशिफा व्लॉग्स। अस्सलाम वालेकुम। तो उनको भी कुछ माइनर प्रॉब्लम्स है, पेन्स एंड ऑल है, तो आज हमारे पास आए तो हम जानते हैं अब उनको क्या तकलीफ है। आपको क्या तकलीफ है? भाई मुझे नी में बहुत पेन होता है, जी और यहाँ बहुत पेन होता है, इधर जी। और गर्दन में, और सबसे ज्यादा बैक में। बैक में तो हाँ, लो बैक में होता है या बीच में होता है? यहाँ ये इधर साइड में, हाँ बीच में इधर। जी। तब कुछ हुआ था, कुछ गिरे थे या कुछ? बहुत साल पहले 2015 में शायद गिरा था बाइक से। अच्छा अच्छा। हाँ, एक बार मैंने नहीं गिरा था, किसी ने गिराया था, अच्छा। तो उसके भुगत मेरे को अभी तक पढ़ना पड़ रहा था। एडिटिंग कौन करते हैं? आप करते हो? आप करते मैं हैं इसलिए उनको दर्द है। क्योंकि इन लोगों का कैसा होता है कि बहुत हार्श स्केड्यूल होता है। वीडियो शूट करना है, वही जो आपको पहले बताया था, वीडियो एडिटिंग करना होता है, कंटिन्यूस 3-3 घंटा 2-2 घंटा लग जाता है। फिर नेक्स्ट कंटेंट सोचो, देन उसमें भी कुछ दिमाग लगाओ। टाइटल सोचने की जैसी भी छोटी छोटी चीजें भी बहुत बहुत दिमाग खराब बहुत होता है, ज्यादा। कभी जब नहीं सुना था इसको, भाई तू कर, भाई तू मेरी देखा बॉडी पे इतना स्ट्रेस होता है, इतना लोड होता है बॉडी पे, तो कैसा होता है कि बॉडी में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स होती है। मसल्स में कभी नस दब जाती है, हड्डियां थोड़ी डिसलाइन हो जाती है, तो पेन्स वगैरह आना ही आना है। तो जैसे कि और उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो लाइक एक्सरसाइज करे, योगा करे, कि अपने बॉडी के लिए कुछ करे मेंटेनेंस के लिए, तो ये हो ही जाता है, ये नॉर्मल है ज्यादा बैठने की वजह से। कोशिश करेंगे उनका पेन दूर हो जाए। देख के सब रखा हूँ, योगा कैसा करना है सब कुछ, पर करता कुछ नहीं। सब और ये वीडियो आड़ा से। टेढ़ा भी लेटते हैं कभी कभार, जी। जैसे पिलोज ज्यादा हो गई गर्दन हाँ। के पीछे, फिर बाद में सुबह उठ के बोले अरे गर्दन नस दुख चढ़ रही है, गई है, हाँ। इधर दुख रहा हाँ, है, इधर दुख रहा है, घूम नहीं रही है हाँ। इनकी, ये इसी वजह इश्यू जिम, बहुत होती जिम भी है। इसी वजह से नहीं जाता हूँ। रेंज ऑफ मोशन आ रहा है तो जिम आप जा पाओगे, आपकी बॉडी जिम भी वजह से, क्योंकि जब ज्यादा उठाता हूँ ना लोड, तो कभी यहाँ तो यहाँ प्रेशर आ जाता है, कभी यहाँ प्रेशर आ जाता है, तो दुखना चालू होता है। फिलहाल कैसे उनके मसल्स वीक है, तो हम्म। मसल्स कमजोर हो गए तो पेन हो रहा है, तो अब हम क्या करेंगे कि पहले उनकी ट्रीटमेंट करके उनको ठीक करेंगे, बोन थोड़ा ओपन अप करेंगे, मसल्स की स्ट्रेंथ धीरे धीरे बढ़ाएंगे, मसल की स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, जैसे ताकत बढ़ेगी, फिर वो जिम जाना शुरू आराम से कर सकते हैं। क्योंकि जिम में तो यही चाहिए कि एटलीस्ट मसल पेन हो रहा है मतलब मसल वीक है, पहले हमें उसकी मसल वीकनेस थोड़ी कम करनी है, तो वो कैपेबल हो जाए वेट्स उठाने के, देन फिर उस स्ट्रेंथ उसकी बढ़ाएंगे एक्सरसाइज से। फिर साथ ही साथ तो इनको पेट भी, हाँ पेट भी घटाएंगे, टेंशन मत लो। करना पड़ेगा। जी। ये भाई ने मुझे बहुत मुबारकबाद दिए थे, हाँ, हाँ, इनको सिल्वर बटन के उसके लिए, लिए, तो उनके लिए मैंने अपने मुंह में। भाई के लिए मिठाई भी लेकर आए, हाँ, मीठा करने के हमारे लिए लिए silver button पेशेंट के हमारे लिए मिठाई ले आए, पहले के मीठा खाओ। एरिया में भी है, हाँ और ये एरिया लो बैक, हाँ, यहाँ तो बहुत होता है, यहाँ बहुत ज्यादा है, सबसे ज्यादा। और ये एरिया में इधर भी उतना। लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, आवाज। अब इनका हम लो बैक में थोड़ा डिकम्प्रेस करेंगे, लो बैक जो पार्ट होता है ना, उसके बोन्स में थोड़ा गैप क्रिएट करेंगे। रिलैक्स। बहुत मस्त, मजा आ गया। वो दिन से तरस रहे थे ना ये तुड़वाने। हाँ, रिलैक्स, लूज। तो वहाँ चार हो गए। वो, हाँ हल्का सा है, देखिए, हाँ। दिख रहा है थोड़ा। तो यहाँ का जो गैप है ना, ये थोड़ा दोनों का गैप कम हो गया, पर यहाँ गैप थोड़ा ज्यादा कम हो जाता है। अच्छा अच्छा, आपने बताया तो पता चला, नहीं तो मैं सोची लगता मैंने शादी करी तो आदमी का एक पैर छोटा बड़ा है, अभी पता चला। नहीं मुझे लगा कहीं धोखा वोखा तो नहीं दिए, 9 साल के बाद अभी पोल खुल रही है कि लड़के का पैर छोटा बड़ा है। मुझे भी नहीं पता था, ये भाई बता। ये मुझे बोलते हैं इस तरीके से, मतलब फिंगर्स फोड़ने के लिए, और मुझे आता नहीं है। इनकी उंगलियां ऐसी है कि हाथ में ही नहीं आती है। लूज, हल्का, लूज। छोड़िए, ये देखिए, हो गया लेवल। अरे हाँ, ये नहीं क्या नहीं हुआ? भाई, लड़का बराबर मिला मुझे। हैंडीकैप नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्ट फिट एंड फाइन है। बस थोड़ा सा वो था ना, डिसलाइन हुआ था, हल्का सा गैप का हुआ, तो हो गया, खुल गया। बैठ जाओ। अब अभी ऐसे नहीं उठते, थोड़ा एक साइड होके उठना है, एक साइड होके
हाँ, ऐसा एक साइड होगा। डायरेक्ट उठते ना तो लो बैक पे बहुत लोड आता है। अच्छा। तो लो बैक के मसल्स पे इतना लोड, इसकी वजह से आपको पेन होगा हाँ। तो जल्दी ठीक नहीं होगा, और नहीं होगा तो पेन आने के चांसेस है, क्योंकि ये इसका सबसे ज्यादा यूज होता है। तब कैसा हाँ। नींद से हम सुबह उठे, हाँ झटके से आँख खुले, हमने अपने आप को तो उठा लिया फोन यूज करके, बॉडी को तो हमने उठाया नहीं, अब तक मसल्स दबा हुआ है ना कि हम पीछे सोए पूरी, बैक मसल दबा हुआ है, हम डायरेक्ट उसको काम पे लगा दे। एक साइड से होकर उठेगा तो क्या मसल थोड़ा खुलेगा, ब्लड आएगा, ब्लड सप्लाई आएगा, मसल थोड़ा रिलैक्स होगा, फिर नींद खुलेगा, देन फिर उसको काम पे लगाओ तो कोई इशू नहीं हम है। लोग को तो फोन छूने का मौका नहीं मिलता। सुबह सुबह पानी के लिए कोई दरवाजा ठोका, हाँ मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ, सीधा खड़े हो जाते हैं। तो एक साइड होके हो जाओ खड़े, डायरेक्ट चलेगा, पर एक साइड होके। ठीक है, अभी से आदत डालो। हाँ, अभी अभी पैर उस तरफ लीजिए। हाँ, हाँ ऊपर बहुत मुंह खोलो, मुंह खोलो, मुंह खोलो, पूरा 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 पूरा, और रुको 2 मिनट। काफी अच्छा है पूरा। दिमाग भी खुल गया मेरा। आज अब तुम गए मेरे मुंह से। अच्छा लगा बहुत। अच्छा लगा? हाँ, हाँ, खोलो, पूरा खोलो, पूरा पूरा, और ओह, अरे बाप रे। ऐसा लग रहा है कुछ निकाल लिया अंदर से। ये हमने क्या था, स्पाइन डिकम्प्रेशन किया, जैसे कि पूरी इनकी जो स्पाइन है, हाँ। पूरी की पूरी स्पाइन को हमने अलाइन किया, लाइक क्या स्पेस क्रिएट किया। जो जनरली क्या होता है, हड्डी थोड़ी पास आ जाती है, तो पास आ जाती है, तो उस वजह से हम थोड़ा क्या करते हैं, गैप क्रिएट करते हैं, जितना उसका गैप होना चाहिए, जो गैप से पैदा हुए थे, ओरिजिनल गैप हमने क्रिएट किया। बहुत अच्छा लगा ये वाले। पूरा नीचे तक गया। हाँ, नीचे यहाँ तक कहीं तो कुछ ऐसा लग रहा है कि सीधा बीच में तो कोई रस्सी वाला खींच दिया। बहुत अच्छा लगा। पहले कैसा कि हमने जो साइड्स थे वो सब अलाइन किए, हम सेंटर से हमने पूरा का पूरा स्पाइन अलाइन किया, तो उनको क्या ब्लड सप्लाई इतनी इंप्रूव हो जाएगी, और जो भी पेन वगैरह रहेगा वो काफी हद तक चला जाएगा धीरे धीरे। लूज आराम से। पेन आपका जो था वो सब कैसा लग रहा है? अभी अच्छा लगता है, ऐसा फ्री फ्री लग रहा था, फ्री मस्त। लग रहा है हाँ गर्दन वगैरह में, हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है। बैक वगैरह में? सबसे ज्यादा जब ये खींचे तब बहुत अच्छा लगा था, पूरा यहाँ तक ऐसा कुछ मस्त हाँ, रिलीफ हुआ एकदम। और जो दर्द था वो सब? हाँ, अभी तो अच्छा लग रहा है, मस्त, कहीं दर्द नहीं हो रहा है। अभी कैसे है कि ऐसा नहीं है कि आप एक टाइम कराओगे तो पूरा का पूरा दर्द चला जाएगा, डिपेंड करता है, कोई तकलीफ होगी तो सेशंस लगते हैं, थोड़े ट्रीटमेंट्स लगते हैं। अभी कैसे इनको शायद का पेन नहीं भी है, प्रॉपर पेशेंट वाला पेन नहीं है, नॉर्मल रेगुलर पेन है, एक बार में या 2 बार में पूरा खत्म हो जाएगा। कभी कोई पेशेंट है तो 5 सेशन भी लगता है, 10-15 सेशन भी लगता है, पर क्या होता है, मेडिसिन खाने से या सर्जरी से तो बेटर है। जरा भी हड्डियों में गैप कम हो जाएगा तो उसके लिए हाँ, सर्जरी के अपन ऐसे ही मैनिपुलेशन करके नॉर्मल कर सकते हैं, उस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। अल्ट्रासाउंड के बेनिफिट्स ये हैं कि जब भी हम लोग ये करते हैं तो इसमें से साउंड वेव्स अल्ट्रासोनिक जेल के थ्रू आपके मसल के अंदर जाते हैं, जो भी नॉट्स होती है वो निकल जाती है, ब्लड फ्लो इम्प्रूव हो जाता है, और जो भी रेशे हम लोग बोलते हैं ना कि मसल इकट्ठा होगी, जैसे चिकन में भी आपने देखा होगा रेशे होते हैं तो वो इकट्ठा हो जाती है, वैसे ही हम लोग इसको रिलीज कर रहे हैं इनके मसल को। हम लोग नॉनवेज खाते हैं तो हमारे पेट में वो ज्यादा देर के लिए रहता है, तो वो गैस बनती रहती है जब तक वो डाइट, क्योंकि ऐसा नहीं हम लोग खा के कुछ बहुत वर्कआउट करते हैं सो जाते हैं। रात का तो स्पेशली ऐसे ही होता है, रात को तो जितना हो सके नॉनवेज, चिकन और सैलेड आप एक बार ले सकते हो, क्योंकि सैलेड हेल्प करेगा आपको कि आपका चिकन डाइजेस्ट हो, लेकिन आप सिर्फ प्रोटीन खाओगे ना चावल या रोटी के साथ तो वो डाइजेस्ट ही नहीं होगा, रात भर वो वात क्रिएट करेगा जो हम लोग अर्थराइटिस बोलते हैं, वो फिर जाके नी में बैक में जितने अपने जॉइंट्स है ना वहां जाके अटक जाता है बबल्स, और हम लोग एवरीडे तो कायरो नहीं कराते हैं, तो ये कहीं ना कहीं जमा होके साल 2 साल ये रहता है हमारे बॉडी के अंदर, बात बनते बनते फिर वो ऑस्टियोआर्थराइटिस कोई ना कोई टाइप का अर्थराइटिस बन जाता है, फिर वो हड्डियां घिसने लगती है, जो कार्टिलेज है वो चला जाता है। तो जितना हो सके वेज भी 3 to 4 टाइम्स अ वीक भले पसंद है, लेकिन साथ में एक साइडर जरूर आप रखो कि थोड़ा सा सब्जी वेज हो गया, ताकि वो वेज आपको हेल्प करे नॉन वेज डाइजेस्ट करने में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ भी आप खा सकते हो, कोई भी सैलेड चलेगा, ककड़ी पसंद है ककड़ी, गाजर पसंद है गाजर, लेकिन होनी चाहिए अच्छी क्वांटिटी में, जैसे आप मटन लेते हो वैसे आपको सैलेड भी लेना है। और मैंने अपना जो फोड़वाया ना, तो मेरा सारा दर्द जो हो गया। पूरा जो एकदम मस्त। सबसे ज्यादा तो ये जो आपने ये जो दुपट्टा बांध के जब खींचा ना, तब सबसे ज्यादा रिलीफ हुआ ना। बहुत अच्छा लगा हमें यार, कसम से बोलता हूँ, फर्स्ट टाइम इतना रिलीफ फील हो रहा है हम लोग को, बहुत अच्छा लग रहा है। तो आशीर्वाद, तुमको कैसा लगा?
मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं तो 10 आउट ऑफ 10 दूंगी, मैं Thank सीधा you. बोलती हूँ, क्योंकि मैं सेकंड टाइम फिर आना चाहूंगी जब भी मुझे कहीं भी दर्द होगा। पर थैंक यू सो मच तनवीर हमारा भाई, पूरा दर्द निकालने के लिए। तो किनको जरूर भी अगर यहाँ पे आना है तो जरूर आइए, विजिट कीजिए। बहुत ही मतलब क्या बोलते हैं उसको, बहुत ही, थेरेपी है, हाँ बहुत ही बहुत ही अच्छी अच्छी थेरेपी सक्सेस देते वाली, हैं। हाँ। हाँ, आपके सारे दर्द चले जाएंगे। हम्म। जरूर ट्राई जरूर कीजिएगा एक बार। अल्लाह हाफिज।